दोस्तों आज है संडे और हर संडे की तरह आज भी मैं हाजिर हूँ एक नया संडे कमेंट बॉक्स लेकर, जिसमें मैं आपके कुछ कमेंट्स का रिप्लाई दूंगा। तो आप भी पूछ सकते हैं कोई अपना यूनिक सवाल इस वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में जाकर, और हो सकता है यह सवाल आपका अगले संडे कमेंट बॉक्स में शामिल हो जाए। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लीला सिंह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अलाइनमेंट गुरु। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का पहला कमेंट। और ये लिखने वाले हैं अफरोज़ खान, और ये लिखते हैं, सर मेरी कार में बैक टायर में दोनों साइड नीचा हो रहा है और बीच में ऊपर हो रहा है, क्या प्रॉब्लम है? मेरी कार डिजायर 2019 मॉडल है। तो भाई अफरोज़ खान, टायर की ऐसी कंडीशन या तो जब होती है तब हमारा टायर लो एयर प्रेशर पर चलता है, यानी कम हवा पे अगर चलता है टायर तो टायर का दोनों शोल्डर पे लोड ज़्यादा रहता है, जिससे दोनों टायर के दोनों जो किनारे हैं वो जल्दी घिस जाते हैं, जिससे वो नीचे हमें दिखाई देते हैं, और बीच में रबड़ ज़्यादा रहती है तो वो हमें ऊंचा दिखाई देता है। दूसरी वजह ये होती है कि टायर जब घिसता है, मान लो अलाइनमेंट में आगे टायर अंदर की किनारे से घिस गया और वही टायर हमने फिर पीछे कर दिया, तो डिजायर में थोड़ी सी ये प्रॉब्लम है कि टायर पीछे का टायर बाहर से घिसता है या अंदर से घिसता है, और वो पीछे जाकर बाहर से घिसने लगा तो दोनों तरफ से टायर घिस गया, जिससे वो नीचा हो जाएगा और बीच में ऊंचा दिखने लगेगा। तीसरी जो वजह होती है कि आजकल डिजायर में या तो अपोलो के टायर आ रहे हैं, इससे पहले जेके के टायर आते थे। कुछ कंपनी के टायरों का शोल्डर वीक होने से या शोल्डर डी शेप होने से जल्दी घिस जाता है, जिससे दोनों किनारे जल्दी घिस जाते हैं और टायर बीच में ऊंचा रह जाता है। इससे भी हमें दोनों किनारे नीचे दिखते हैं और बीच में टायर ऊंचा दिखता है। और कई बार टायर डी शेप हो जाता है, यानी ऊपर से उठ जाता है, डी शेप हो जाता है और दोनों किनारे गोल हो जाते हैं। अपनी गाड़ी के टायरों का एयर प्रेशर पर ध्यान दें और टायरों को भी चेक कराएं, व्हील अलाइनमेंट टाइम से कराते रहें, जिससे ये समस्या आगे ना बने। अगला कमेंट लिखने वाले हैं गजेंद्र सिंह, और ये लिखते हैं, भाई साहब मेरी कार एक्सेंट है, उसके टायर अंदर से ख़राब होते हैं, प्लीज़ अपना एड्रेस दो, मुझे अलाइनमेंट करानी है। तो भाई गजेंद्र जी, अगर आपने मेरी पूरी वीडियो जो मैंने पहले बनाई हुई है वो नहीं देखी है तो आप देख लीजिए। हो सकता है आपको ये वीडियो देखकर काफ़ी नॉलेज हो जाएगी और आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और आप वहीं कहीं अच्छी जगह अलाइनमेंट करा के अपने गाड़ी के टायरों को ख़राब होने से बचा सकते हैं। दूसरी बात रही एड्रेस की, तो वैसे मेरा अपना तो कोई सर्विस सेंटर नहीं है, लेकिन जहाँ मैं काम करता हूँ वो MRF T&S है गाज़ियाबाद में। अगर आप गाज़ियाबाद के नियरेस्ट कहीं रहते हैं तो आपका वेलकम है, आ सकते हैं। ये गोल्डन टायर के नाम से है T&S, अपोजिट पवन सिनेमा, GT रोड गाज़ियाबाद। तो वहाँ आप आ सकते हैं, वहाँ बहुत अच्छा काम होता है, बहुत अच्छी अलाइनमेंट होती है गाड़ियों की, तो आप वहाँ आ सकते हैं। वैसे आप पर्सनली मुझसे भी मिल सकते हैं, जिससे ईमेल से भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं क्रॉसिंग सिटी गाज़ियाबाद में रहता हूँ, सैन विहार कॉलोनी में। तो अगला कमेंट लिखने वाले हैं, सर मेरे पास डिजायर टूर 2020 है और उसके व्हील से
टायर घूं घूं की आवाज़ करते हैं। तो ये लिखने वाले हैं अमरजीत कुमार। तो अमरजीत जी, स्विफ्ट में ये थोड़ी सी प्रॉब्लम है कि पीछे के टायर इसमें थोड़ा अनइवन करके घिसते हैं जब हमारा टायर थोड़ा पुराना हो जाता है, जिससे टायर में साउंड बन जाती है और वो साउंड हमें घूं घूं करके सुनाई देती है। इसके अलावा आप अपनी गाड़ी के वेयरिंग चेक कर सकते हैं। वेयरिंग अगर आपकी गाड़ी की आवाज़ कर रहे हैं तो उससे भी हमिंग साउंड आती है। इसके लिए आप गाड़ी को जैक पर उठाकर और व्हील को घुमाकर देखें और किसी सस्पेंशन पार्ट को हाथ से टच करके देखें। अगर हाथ में हमिंग आती है, एक झंझनाहट आती है, तो आपका बेयरिंग भी ख़राब हो सकता है। वैसे ज़्यादातर टायर की साउंड आती है जिस टायर में अनइवन आ जाता है, ऊंचा नीचा घिस जाता है, इससे उसमें एयर पास होती है अनइवन की जगह पे, तो वो एयर जो है गाड़ी चलने पर एक साउंड क्रिएट करती है। अगला कमेंट लिखने वाले हैं अजय कराले और ये लिखते हैं सुमो गोल्ड का कैस्टर कितना भी घुमाने पर नहीं मिल रहा है। लेफ़्ट का प्लस में 1.23 और राइट का परफेक्ट 3.3 मिलाने की वजह से कार में लेफ़्ट पुलिंग कर रही है स्टीयरिंग के साथ। तो भाई अजय जी, वैसे मैं बता दूं, सुमो गोल्ड में ये थोड़ी सी प्रॉब्लम है। इसमें अलाइनमेंट करने में हमें आरओसी कई बार करनी पड़ती है, 2-3 बार आरओसी करनी पड़ती है, उसके बाद इसका कैस्टर कैम्बर सही पोजीशन में सेट हो पाता है। वैसे जो आप बता रहे हैं कि राइट का कैस्टर सही है, सही आ गया है और लेफ़्ट का नहीं मिल रहा है, तो लेफ़्ट का जो लोअर आर्म बुश होते हैं, 2 बुश होते हैं, एक आगे एक पीछे, और उन्हीं से उन बुशों के द्वारा ही हमारी कैस्टर और कैम्बर की सेटिंग होती है। तो हो सकता है वो बुश ख़राब हो गए हैं, फ्री हो गए हैं, जिसे वो बुश फ्री घूम रहे हैं और वो एडजस्टमेंट नहीं ला पा रहे हैं। तो लोअर आर्म बुश चेंज करा लें, उसके बाद देखें। वैसे 2-3 बार आरओसी करने के बाद अलाइनमेंट में सेटिंग आ जाती है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। अगला कमेंट लिखने वाले हैं ब्रजेंद्र कुशवाहा और ये लिखते हैं मारुति वैन ओमनी हाई स्पीड और लो स्पीड में बबलिंग कर रही है। तो भाई कुशवाहा जी, मारुति वैन का जो स्टीयरिंग है थोड़ा सा इसमें अलग टाइप का होता है। इसमें एक सेंटर पिन बुश होता है, जिससे उसमें भी प्ले आने से हमारे स्टीयरिंग व्हील में थोड़ी प्ले बन जाती है और उससे भी हमें बबलिंग सी फील होती है। इसके अलावा स्लो में जो बबलिंग होती है वो टायर की प्रॉब्लम से होती है। हो सकता है आपकी गाड़ी के टायर कहीं फूल गए हैं, बल्ज आ गया है, या ऊंचा नीचा घिस गए हैं, कहीं घिस गए कहीं नहीं घिस गए हैं। तो आप अपने गाड़ी के टायरों को भी चेक कराएं, सेंटर पिन बुश भी चेक कराएं, उसके बाद व्हील अलाइनमेंट करवाएं। तो दोस्तों, आज के ये कुछ कमेंट थे जिनका मैंने रिप्लाई दिया। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।